ନ୍ୟୁଜରୁମ୍ ଲାଇଭକୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ମୁଁ ଚିନ୍ମୟୀ। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଏକ ବଡ଼ ଖବର ଆସି ପହଞ୍ଚୁଛି ଯେ ଏହା ହେଉଛି ସ୍ୱାଗତ ଯୋଗ୍ୟ ପଦକ୍ଷେପ କେବଳ ଓଡ଼ିଶା ପାଇଁ, କାରଣ ଓଡ଼ିଶାରେ ହେବ ବଜ୍ରାଘାତର ଅନୁସନ୍ଧାନ କେନ୍ଦ୍ର। ଆପଣ ଜାଣିଥିବେ ଯେ ଅନେକ ସମୟରେ ଓଡ଼ିଶାରେ ବଜ୍ରାଘାତରେ ଅନେକ ଲୋକଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ହୁଏ, ଯେଉଁ ଦୁର୍ବିପାକରେ ବା ବଜ୍ରାଘାତରେ ଅନେକ ସମୟରେ ଲୋକଙ୍କ ସହିତ ଯେଉଁ ବନ୍ୟ ଜୀବଜନ୍ତୁ ରହିଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କର ମଧ୍ୟ ମୃତ୍ୟୁ ଘଟେ। ଇଏ ସବୁଠୁ ଦୁଃଖଦ ଘଟଣା ସେତେବେଳେ ହୋଇଥାଏ ଯେତେବେଳେ ଚାଷୀଟିଏ ବିଲକୁ ଯାଏ ଏବଂ ଯଦି କୌଣସି ଗାଈ ଗୋରୁ ବାହାରି ଚରୁଥାନ୍ତି ସେ ସମୟରେ ବଜ୍ରାଘାତ ହୁଏ ଆଉ କାହାର ମୃତ୍ୟୁ ହୁଏ। ଇଏ ସେତେବେଳେ ଏକ ଦୁଃଖଦ ଖବର ହିଁ ମଧ୍ୟ ସାମ୍ନାକୁ ଆସେ। ଯଦି ଦେଖିବା ଯେ 2015 ମସିହାରୁ ବଜ୍ରାଘାତ ଷ୍ଟେଟ୍ ସ୍ପେସିଫିକ୍ ପ୍ରାକୃତିକ ଦୁର୍ବିପାକ ଭାବରେ ବା ପ୍ରାକୃତିକ ଦୁର୍ବିପାକ ଭାବରେ ସ୍ୱୀକୃତିପ୍ରାପ୍ତ ହୋଇଛି ଏବଂ ଏଥିପାଇଁ ମଧ୍ୟ ସରକାର ଯେଉଁମାନେ ପ୍ରାକୃତିକ ଦୁର୍ବିପାକରେ ଯେଉଁମାନଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ହେଉଛି ତାଙ୍କ ପାଇଁ ଅନେକ ଟଙ୍କା ମଧ୍ୟ ଖର୍ଚ୍ଚ କରୁଛନ୍ତି, ଯେଉଁ ପ୍ରକାର ଯୋଜନା ରଖିଛନ୍ତି। ଏବଂ ଆଉ ଗୋଟେ କଥା ଯଦି ଜାଣିବାକୁ ଚାହିଁବା, 5 ବର୍ଷରେ ମୋଟ 1836 ଜଣ ଲୋକ ଇଏ ବଜ୍ରାଘାତରେ ତାଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ଘଟିଛି। ତେବେ ସବୁଠୁ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ କଥା ହେଉଛି ଯେଉଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ବଜ୍ରାଘାତ ଅନୁସନ୍ଧାନ କେନ୍ଦ୍ର କରାଯିବ ଏହାର କାମ ହେଉଛି ଯେ ଇଏ ଆକଳନ କରିବ କେଉଁ ଜାଗାରେ ବା ଆଲର୍ଟ କରିବ ସମସ୍ତଙ୍କୁ କେଉଁ ଜାଗାରେ ବଜ୍ରାଘାତ ହେବାର ଅଛି। ତା ପୂର୍ବରୁ ଯେତେବେଳେ ଆଲର୍ଟ କରାଯିବ ଲୋକମାନେ ସଚେତନ ହୋଇପାରିବେ ଏବଂ ସେ ସ୍ଥାନକୁ ଆଉ ଯିବେ ନାହିଁ, ଯେଉଁଠିକି ମୃତ୍ୟୁ ସଂଖ୍ୟା ମଧ୍ୟ ବା ମୃତ୍ୟୁକୁ ରୋକାଯାଇପାରିବ। ତେବେ ପୁରା ଘଟଣା କ'ଣ ରହିଛି ଏ ସମ୍ପର୍କରେ ଜାଣିବା ପାଇଁ ସିଧାସଳଖ ଯିବା ଦିଲ୍ଲୀକୁ। ଦିଲ୍ଲୀରୁ ଆମ ସହିତ ଯୋଡ଼ି ହେଉଛନ୍ତି ଆମ ପ୍ରତିନିଧି ଗଗନ ବିଶ୍ୱାଳ ଯୋଡ଼ି ହେଉଛନ୍ତି। ଗଗନ, ବାସ୍ତବିକ ଭାବେ ଓଡ଼ିଶା ପାଇଁ ଏକ ସ୍ୱାଗତଯୋଗ୍ୟ ପଦକ୍ଷେପ ଯେ ଓଡ଼ିଶାରେ ବଜ୍ରାଘାତ ଅନୁସନ୍ଧାନ କେନ୍ଦ୍ର କରାଯିବ ଏବଂ ଏନେଇ ମଧ୍ୟ IMD DG ସୂଚନା ଦେଇଛନ୍ତି, ଅଧିକ ତଥ୍ୟ ଜାଣିବାକୁ ଚାହିଁବା ଗଗନ। ଦେଖନ୍ତୁ ଚିନ୍ମୟୀ, ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ଆପଣ ଜାଣିଥିବେ ଯାହା ତ ମୌସୁମୀ ସମୟର କଥା ତ ଭିନ୍ନ ହୁଏ, କିନ୍ତୁ ଅଣ ମୌସୁମୀ ସମୟ ଖାସ କରି ଯେଉଁ ଖରା ସିଜିନ୍ରେ କିଛି ନଥିବ, ପାଗ ଠିକ୍ ଥିବ, କିନ୍ତୁ ହଠାତ୍ ଦେଖିବେ ମେଘ ପବନ ଆସିବ, ବଜ୍ରାଘାତ ହେବ ଏବଂ ଅନେକ ସମୟରେ ଲୋକଙ୍କ ପାଖରେ ଇନଫର୍ମେସନ୍ ଥାଏନି କିଏ ପଡ଼ିଆରେ ଥାଏ, କିଏ ଗୁରୁ ଚରାଉ ଥାଏ ଏବଂ କିଏ ମଧ୍ୟ ଯେଉଁ କଥା ଆପଣ କହିଲେ ଚାଷ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଥାଏ। ତେଣୁ ଏଭଳି ଅନେକ ନଜିର ରହିଛି, ଏଭଳି ଅନେକ ଘଟଣା ମଧ୍ୟ ଘଟିଛି ପୂର୍ବରୁ, ଖାସ କରି ଏପ୍ରିଲରୁ ଯେଉଁ ମେ ଜୁନ୍ ସମୟ ରହିଛି ଯେଉଁଟାକି ଖରା ସିଜିନ୍ ରହେ, ଯେଉଁଟାକି କାଳବୈଶାଖୀ ଆସିବାର ଯଥେଷ୍ଟ ସମ୍ଭାବନା ଥାଏ, ସେ ସମୟରେ ଦେଖିବେ ଝାଡ଼ଖଣ୍ଡ ହଉ, ଓଡ଼ିଶା ହଉ, ୱେଷ୍ଟବେଙ୍ଗଲ ହଉ, ବିହାର ହଉ, ଇ ଖାସ କରି ଇ ରାଜ୍ୟଗୁଡ଼ିକରେ ଯେଉଁ ଅଣମୌସୁମୀ ସମୟରେ ମଧ୍ୟ ଅନେକ ନଜିର ରହିଛି ବଜ୍ରାଘାତ ହୁଏ। ତେଣୁ ସେ ନେଇ ହୁଏତ IMD ବା ଭାରତ ସରକାର ପ୍ଲାନ୍ କରୁଛନ୍ତି ଯେ ଓଡ଼ିଶାରେ ଏଭଳି ଏକ ଅନୁଷ୍ଠାନ କରାଗଲେ ତାର ସଠିକ୍ ଆକଳନ ହୋଇପାରିବ ଏବଂ ତାଙ୍କର ଯେଉଁ ପାଖାପାଖି ପଡ଼ୋଶୀ ରାଜ୍ୟ ରହିଛନ୍ତି ହୁଏତ ବେନିଫିଟ୍ ହୋଇପାରିବେ। ତେବେ କ'ଣ ତଥ୍ୟ ରହିଛି, କେବେ ସୁଦ୍ଧା ଇଏ ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶ୍ ହେବ, ସେ ନେଇ ଅଧିକ ଆଲୋଚନା କରିବା ଆମ ସହିତ IMD DG ରହିଛନ୍ତି ମୃତ୍ୟୁଞ୍ଜୟ ମହାପାତ୍ର। ସାର୍, ସର୍ବପ୍ରଥମେ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସ୍ୱାଗତ କରିବି। ତ ସାର୍, ଓଡ଼ିଶା ପାଇଁ ଇଏ ଏକ ବଡ଼ ଖବର ତା ନୁହେଁ, ସାରା ଭାରତର ଏଭଳି ଏକ ଅନୁଷ୍ଠାନ ଓଡ଼ିଶାରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ପ୍ରତିଷ୍ଠା ହେବାକୁ ଯାଉଛି ଏବଂ ଇଏ ହେଉଛି ସାର୍ ଆମ ଜାଣିବା ଭିତରେ ପ୍ରଥମ ଅନୁଷ୍ଠାନ ହେବ। ଆମର ଯେଉଁ ଥଣ୍ଡରଷ୍ଟର୍ମ ପ୍ରେଡିକ୍ସନ୍ ମଡେଲ ରହିଛି ତାକୁ ଇମ୍ପ୍ରୁଭ୍ କରିବା ପାଇଁ ଏବଂ ଯାହାଦ୍ୱାରା କି ଆମେ ଫାଇନାଲି ଯେଉଁ ଫୋରକାଷ୍ଟ ବା ପୂର୍ବାନୁମାନ ଦେଉଛୁ ବା ସତର୍କ ସୂଚନା ଦେଉଛୁ ତାକୁ ଇମ୍ପ୍ରୁଭ୍ କରିବା ପାଇଁ ଗୋଟିଏ ରିସର୍ଚ୍ଚ ଟେଷ୍ଟ ବେଡ୍ ଯିବାକୁ ଯାଉଛି। ଏହି ରିସର୍ଚ୍ଚ ଟେଷ୍ଟ ବେଡ୍କୁ ଭାରତ ପାଣିପାଗ ବିଜ୍ଞାନ ବିଭାଗ, ପୃଥିବୀ ମନ୍ତ୍ରାଳୟ, ଡିଫେନ୍ସ ରିସର୍ଚ୍ଚ ଏଣ୍ଡ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ଅର୍ଗାନାଇଜେସନ୍ସ, ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ସ୍ପେସ୍ ରିସର୍ଚ୍ଚ ଅର୍ଗାନାଇଜେସନ୍ସ ମିଶି କରିକି କରିବାକୁ ଯାଉଛନ୍ତି। ଏବଂ ଯେହେତୁ ଆପଣଙ୍କର ନର୍ଥ ଓଡ଼ିଶା ଏବଂ ପଶ୍ଚିମବଙ୍ଗ ଏବଂ ନିକଟସ୍ଥ ଝାଡ଼ଖଣ୍ଡ ବିହାର ଅଞ୍ଚଳରେ ଏହି କାଳବୈଶାଖୀ ଅଧିକ ହୋଇଥାଏ ଏବଂ ଏହି କାଳବୈଶାଖୀ ଗୁଡ଼ିକ ଉତ୍ତର ପଶ୍ଚିମରେ ଡେଭଲପ୍ ହୋଇକି ଦକ୍ଷିଣ ପୂର୍ବ ଦିଗରୁ ଗତି କରିଥାନ୍ତି, ଅର୍ଥାତ୍ ଝାଡ଼ଖଣ୍ଡ ବିହାରରେ ସେଗୁଡ଼ିକ ଉତ୍ପତ୍ତି ହୁଏ ଏବଂ ଧୀରେ ଧୀରେ ଦକ୍ଷିଣ ପୂର୍ବ ଦିଗକୁ ଗତି କରିକି ନର୍ଥ ଓଡ଼ିଶା ଏବଂ ପଶ୍ଚିମବଙ୍ଗର ଯେଉଁ ଗାଙ୍ଗେୟ କ୍ଷେତ୍ର ରହିଛି ସେଠାକୁ ଆସିଥାନ୍ତି। ତେଣୁ ଯେତେବେଳେ ସେମାନେ ଏଠି ପହଞ୍ଚିଥାନ୍ତି ତାଙ୍କୁ ବଙ୍ଗୋପସାଗରରୁ ମଧ୍ୟ ମଶ୍ଚର ମିଳିଥାଏ, ତେଣୁ ଅଧିକ ତୀବ୍ର ହୋଇଥାନ୍ତି ଏବଂ ଅଧିକ ଶକ୍ତିଶାଳୀ ମଧ୍ୟ ହୋଇଥାନ୍ତି। ତେଣୁ ଏହି ଯେଉଁ ପ୍ରକ୍ରିୟା ସେଠି ହୁଏ ତା ପ୍ରାୟ ଅଧଘଣ୍ଟେ କିମ୍ବା 3 ଘଣ୍ଟା ଭିତରେ ଆରମ୍ଭ ହୋଇକି ଶେଷ ହୋଇଯାଏ ଏବଂ ସେମାନେ ମଧ୍ୟ ବହୁତ ଅଳ୍ପ ଏରିଆ ଉପରେ ତା'ର ପ୍ରଭାବ ପକାଇଥାନ୍ତି। ତେଣୁ ସେଠାକୁ ଆମେ ସେହିଭଳି ଅବଜରଭେସନାଲ ସିଷ୍ଟମ ସେଠାରେ ଲଗାଇକି ଅତି ଘନତ୍ୱର ସହିତ ତାକୁ ଆମେ ପର୍ଯ୍ୟବେକ୍ଷଣ କରିବୁ। ସେଥିରେ ରାଡ଼ାର ରହିବ, ଅଟୋମେଟିକ୍ ରେଡ଼ିଓ ଷ୍ଟେସନ୍ସ ରହିବ, ୱିଣ୍ଡ ପ୍ରୋଫାଇଲର ରହିବ, ମାଇକ୍ରୋୱେଭ୍ ରେଡ଼ିଓମିଟର ରହିବ, ଏହିଭଳି ଅତ୍ୟାଧୁନିକ ଯେଉଁ ଇନଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟସ୍ ରହିଛି ଥଣ୍ଡରଷ୍ଟର୍ମ ଷ୍ଟଡି ପାଇଁ ତାକୁ ଲଗାଇକି ତାକୁ ପର୍ଯ୍ୟବେକ୍ଷଣ ନିଆଯିବ ଏବଂ ସେ ପର୍ଯ୍ୟବେକ୍ଷଣକୁ ଆଧାର କରିକି ଆମର ଯେଉଁ ନ୍ୟୁମେରିକାଲ ମଡ଼େଲିଂ ସିଷ୍ଟମ୍ସ ରହିଛି ଥଣ୍ଡରଷ୍ଟର୍ମ ପାଇଁ ସେଥିରେ ପ୍ରୟୋଗ କରାଯିବ ଏବଂ ମଡ଼େଲର ଆଉଟପୁଟକୁ ନେଇକି ତର୍ଜମା କରି ଆମର ଯେଉଁ ପୂର୍ବାନୁମାନ ଲୋକମାନଙ୍କୁ ଦିଆଯାଉଛି, ଡିଜାଷ୍ଟର ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟକୁ ଦିଆଯାଉଛି, ତାକୁ ସୁଦୃଢ଼ କରାଯିବ। ଏହାକୁ କରିବା ପାଇଁ ଯେଉଁ ରିସର୍ଚ୍ଚର ଆବଶ୍ୟକତା ରହିଛି ସେଥିପାଇଁ ପ୍ରଥମତଃ ରିକ୍ୱାରମେଣ୍ଟ ହେଉଛି ଯେ ଅବଜରଭେସନାଲ ସିଷ୍ଟମ୍ସ, ଦ୍ୱିତୀୟତଃ ହେଉଛି ମଡ଼େଲ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ସିଷ୍ଟମ୍ସ, ତୃତୀୟତଃ ହେଉଛି ରିସର୍ଚ୍ଚ ଅଫ୍ ସାଇନ୍ସ ଆଣ୍ଡ ଟେକ୍ନୋଲୋଜି। ଏହି ରିସର୍ଚ୍ଚ କରିବା ପାଇଁ ଆପଣଙ୍କର ସେହି ଅଞ୍ଚଳରେ ଗୁଡ଼ାଏ ଅନୁଷ୍ଠାନ ରହିଛି, ଆମର IIT ଭୁବନେଶ୍ୱର ଅଛି, IIT ଖଡ଼ଗପୁର ରହିଛି,
डीआरडीओ सेंटर बालेश्वर रही इसरो सेंटर बालेश्वर रही आईएमडी सेंटर बालेश्वर अच्छी फकीरमोहन यूनिवर्सिट अच्छी नॉर्थ ओडिशा यूनिवर्सिटी अच्छी एनआईटी राउरकेला रही बीआईटी रांची रही ये सब कलकत्ता यूनिवर्सिटी रही ये सब एटमोस्फेरिक साइंस आजिकल पढ़ा जाए गवेषणा चली तेणु यह गोटे सुचिंत उपाय आम योजनाबद्ध भाव में थंडरस्टॉर्म उपरे गवेषणा करने गोटे केन्द्र रिसर्च टेस्ट बेड प्रतिष्ठा करने योजनाबद्ध भाव प्रक्रिया आरंभ कर तो सर आम कहीपर ये प्रक्रिया जो बर्तमान आरंभ हो आपर जो 20 ईयर प्लां थी जो दायित्व नहीं थे से घोषणा करते बर्तमान से ही एम्बिशन में कम कर तो सर ये गोटे तार आधार हो पारे कहींपर द्वितीय कथ हूँ सर ये जो प्रक्रिया बर्तमान कहते जो इनभेस्टिगेसन प्रक्रिया बर्तमान बर्तमान रिसर्च आरंभ हम तो सर ये केते टाइम लगे और एस्टाब्लीशमेंट हाँपाई बर्तमान यार डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट तैयारी हो एवं ता सहित जो सब अनुष्ठान या सहित रही है सामान सहित मेमोरांडम अंडरस्टैंडिंग मिलित भाव में गोटे साइंस प्लान तैयारी एवं तार कंप्लीट रूपरेख एस्टाब्लीशमेंट प्राय तो 5 वर्ष लगे कि कार्य यही वर्षर आरंभ हो प्रकृत कथा हूँ देखिए साइक्लोन एवं थंडरस्टॉर्म ये हूँ सब फ्लड्स ये तीन टा हूँ सब बड़ विपद ओडिशा से समस्त अंचल जहाँ मुझे कहली यूँ वज्रपात यह केवल एप्रिल जून नुहे या सहित मौसुमी वायु समय जुलाई अगस्त समय ओडिशा रे होता है आखपा अंचल होता जो मृत्यु होती बर्तमान देखिए साइक्लोन मृत्यु संख्या आम कमाई पारी किंतु लाइटनिंग थंडरस्टॉर्म जो मृत्यु होती जो लॉस होती कम आवश्यकता रही तेणु ये जो रिसर्च टेस्ट नौ आमको सहायक हम ये सब जो डिफिकल्ट सिचुएशन रही थंडरस्टॉर्म एड्रेस करने लोक मान सहायक करने पूर्वानुमान जरिया तो सर पूर्व आप थंडरस्टॉर्म हम बोली सूचना दूसरे एवं सर आम कहींपर जे गोटे स्पष्ट भाव कहपर आईएमडी पक्षर परवर्त पर्यायर जो रिसर्च कम्प्लीट हे कौ मुमेंट्रे हम के समय धरपे कौ कौ एरिया होपे हाँ आप सठी कहे आप देखिए गत 2 वर्ष मध्य आम जो पदक्षेप नहीं सब बड़ पदक्षेप थंडरस्टॉर्म ये हूँ आगर आम लाइटनिंग बिजुली पूर्वानुमान करूँ प्राय समग्र विश्व में 4-5 राष्ट्र अच्छा जो मैंने बिजुली पूर्वानुमान करुँच भारत ता मध्य गोटे आम 2019 आरंभ कर चली कि बिजुली जो पूर्वानुमान आम करूँ से जहाँ आम बर्तमान तथ्य रही आधार करके अधिक सठिक करने अधिक आगु तार बरणी देवाई आम बर्तमान प्रति 3 घंटा थे दौ विशेषकर स्थान निरूपण करो अंचल बिजुली हवाक जाऊँगी केत समय हवाक जाऊँगी तार तीव्रता कौन रे सब विषय ए गवेषणा करें जो आवश्यक रही ऑब्जर्वेशनल सिस्टम ताको से ही गोटे थंडरस्टॉर्म जानवे ये गोटे मल्टी हजार्ड थंडरस्टॉर्म केवल बिजुली हुए ना थंडरस्टॉर्म समय आपंकर प्रबल वर्षा होता है थंडरस्टॉर्म समय आप हेलस्टर्म मैंने कुआपथर बृष्टि होता है जोटा कि चाष जमी को प्रभावित करें लोक मैंने मरी जाते समय समय आघात प्राप्त हमें आउ थंडरस्टॉर्म हेतु बहुत स्ट्रॉन्ग विंड होता है जोटा घर द्वार भांगी पकाए गच उपड़ी पकाए तार खुंटी भांगी पकाए कि उपड़ी पकाए टेलीफोन खुंटी हाँ तेणु से समस्त क्षेत्र को तर्जमा कर तार जो पूर्वानुमान बर्तमान रही है सुदृढ़ कर तो भारतीय पाणीपाग विभाग सर के मजबूत हम ये अनुष्ठान प्रतिष्ठान जी आम विश्वस्तर में कह कौ कंट्री में ये पूर्व एस्टाब्लीश हो तो भारतीय पाणीपाग सर के बड़ अवदान हबार आमर वर्तमान जो मेजर टार्गेट मुझे कहली थंडरस्टॉर्म एवं एसोसिएटेड सीवियर वेदर से टार्गेट को लक्ष्य रखी आम ये थंडरस्टॉर्म रिसर्च टेस्ट बेड करा यही गोटे रिसर्च टेस्ट बेड यूएसए रे अच्छी ओक्लाहोमारे आम जानक गोटे बेंचमार्क करके एठारे धीरे धीरे यहाँ को पुणी सुदृढ़ करनीसीआली जहाँ पॉसिबल एवं केन्द्र सरकार और राज्य सरकार सहायता नहीं कि आम स्थान दरकार से विभिन्न अनुष्ठान कोऑपरेशन दरकार सब नहीं कि धीरे धीरे आगे को ना पड़े तो ओडिशा पाई सर ये गोटे बड़ अवदान डायरेक्टली ये जो रिसर्च टेस्ट बेड हम यार जो प्रभाव ओडिशा उपर रहा कारण यहाँ बालेश्वर प्रतिष्ठा होेणु एवं तार आखपाख अंचल जे रही झारखंड वेस्ट बेंगल तार मध्य यार सुदृढ़ प्रभाव रहिबो किंतु ए जो तथ्य से मिलिबो ताहाकु सारा भारत वर्ष पई मध्य व्यवहार करा जाय पारिबो तो सर ये सर कंप्लीट होबा पई पूरा होय तो 4-5 वर्ष समय लागि पारे हाँ
बहुत बहुत धन्यवाद सर। आपण शुणुले डॉक्टर मृत्युंजय सार जी पूरा विस्तृत भाव में कथ रखिले कि भाव आग को सी कम कर कि आईएमडी जे भारतीय पाणीपाग विभाग ये एस्टाब्लीश हेले आग को सुदृढ़ हे तेज निश्चित भाव कथार अच्छी जिते ओडियां प्रादुर्भाव जिते ओडियां जो कहुए विभिन्न विभाग में जो ओडिया मान जो दायित्व ग्रहण रही दिल्ली में तार गोटे फलस्वरूप आम कहीपर मृत्युंजय सार डी हेलापर ये गोटे बड़ अवदान निश्चित भाव केवल ओडिशा बेनिफिट हेनी सारा भारत में ये प्रथम अनुष्ठान हेबो एवं निश्चित भाव जो भाव राज्य को प्राकृतिक विपर्य सामना करिया को पड़े वर्ष सारा तो निश्चित भाव ओडिशा मध्य बेनिफिट हेबो चिन्मय निश्चित भाव गगन बहुत बहुत धन्यवाद आपनकर समस्त आलोचना पई तबे दर्शक बंधु आपन सुनुथिले जे हम प्रतिनिधि दिल्ली रो गगन विश्वाल हम सहित जोडी हेतिले एवं आईएमडी रो जे डीजी रहिसेंती मृत्युंजय महापात्र सहित आलोचना करुले से जो भाई भाव में कहते जे वास्तविक केवल ओडिशा एथिपाई बेनिफिट पाइबनि पूरा भारत वर्ष रे केउं समय रे वज्राघात होबार अछि पूरा आकलन करिवार जो केन्द्रटी करा से ओडिशा रे करा जिवो एवं यहाँ सहित ओडिशा सहित झारखंड कथा कहतु पश्चिमबंग कथा कहतु पड़ोसी राज्य माने मध्य बेनिफिट पाइबे एवं ये गोटे लंबा समय मध्य लागिवो जे यहाँ को प्रस्तुत करबा पई किंतु सबुठ गुरुत्वपूर्ण कथा हूँ जमी आप पूर्वर जापे जो भाव में पापागर आकलन करी वज्राघात आकलन करनेक जीवन गुड़िकोटिना कौटि रक्षा रक्षा पाई तेज दिल्ली तो जहाँ आप सूचना शुणुते कि बर्तमान न्यूज रूम मो सहित जोड़ी होती मो सहयोगी स्मृतिलग्न जोड़ी होती स्मृतिलग्न जानवाक चाहिए जो दर्शक मैंने देखुं एटलिस्ट से अंत भावुवे वज्राघात एमती के मृत्यु घटू जे वास्तविक एभल गोटे केन्द्र करबा को पड़िला हे तो आप जो डाटा टी अच्छी सहजरे खूब सहजरे बुझेबा को चाहिबे निश्चय चिन्मयी वज्राघात अनुसंधान केन्द्र आवश्यकता रही था एथि पई कारण राज्य में वज्राघात जनित मृत्यु संख्या बढ़ी चली 20/11/2020 रो डाटा जहाँ गृह प्रश्नोत्तर कार्यक्रम रही से डाटा मुझ दर्शकों सामने आपने रखापी चाहिए गृह रे ताराप्रसाद बाहिनी प्रति कांग्रेस नेता जी अच्छा से प्रश्न करते राजस्व विपर्य परिचालना मंत्री अनुग्रह करी कहिबे कि राज्य प्रति एबे वज्रपात आउ एक प्राकृतिक विपर्यय भाव देखा मिली कि गत 5 वर्ष भितर केते जन वज्रघात जो प्राण हर एवं आहत होती भितर कोरापुट जिलार मृताहत संख्या केते रही केते गृहपालित पशु मृताहत होती वज्राघात जो क्षतिग्रस्त परिवार को केते सहायता दि जाएगी ये थिला ताराप्रसाद बाहिनीपति प्रश्न राजस्व विपर्यय परिचालना मंत्री श्री सुधा महारणजी गृह उत्तर रखी उत्तर थिला गत 5 वर्ष भितर राज्य में मोट 1836 जन व्यक्ति वज्रपात जो प्राण हर 32 जन आहत होती पुणि थर कह रखापी चाहिए गत 5 वर्ष भितर ये हूँ 2020 उत्तर गत 5 वर्ष भितर राज्य में मोट 1836 जन व्यक्ति वज्रपात जो प्राण हर 32 जन आहत होती सेमानक भितर कोरापुट जिले में केवल 63 जनकर वज्राघात में मृत्यु होती 18 जन आहत होती तेरे राज्य सरकार वज्रपात को स्टेट स्पेसिफिक डिजास्टर भाव में 1/4/2015 घोषणा कर वज्रपात में क्षतिग्रस्त व्यक्ति और गृहपालित पशु निम्ते केन्द्र सरकार द्वारा प्रणीत राज्य विपर्यय सहायता पांठि और जातीय विपर्यय सहायता पांठि सर्त नियमावली आधार में व्यवस्था अनुजाई सहायता राशि एक्सग्राटिया प्रदान करने व्यवस्था करुछंती ये उत्तर रखी थे गत 5 वर्ष भितर जो कथा गृहपालित पशु कथा कहा जाए ये थिला प्रथम प्रश्न एवं द्वितीय प्रश्न रही था ताराप्रसाद बाहिनीपति केते गृहपालित पशु मृताहत होती वज्राघात जो क्षतिग्रस्त परिवार को केते सहायता राशि दि जाए यार उत्तर रखी राजस्व एवं विपर्यय परिचालना मंत्री कही गत 5 वर्ष भितर कोरापुट जिले में 342 गृहपालित पशु मृताहत होती वज्राघात जो मृत तथा आहत व्यक्ति और मृत गृहपालित पशु निम्ते मोट 3,23,92,000 सहायता राशि प्रदान करा चिन्मयी स्पष्ट भाव में आपड़ बारी पारे जे कि भाव में वज्राघात मृत्यु संख्या बढ़ी चली जो 2015 स्टेट स्पेसिफिक डिजास्टर भाव में यह घोषणा कर वज्राघात एक प्राकृतिक विपर्यय जहाँ क्या कहीकि आसे ना चाषी मैंने तो बाहर को जी चाष करेंगे लोक मैंने बाहर को जी किंतु वज्राघात अनुसंधान केन्द्र द्वारा यह आहुरी अधिक सरल हो पार जे आम से जीवन को विपद रू रक्षा कर राज्य सरकार एवं केन्द्र सरकार कहतु जिते जड़े प्राण हरा हुए तो ता मूल्य दे पारती किंतु सहायता पांठि रखी था जो कि राजस्वर अनेक टंका खर्च होता है गोटे मूल्यवान जीवा सहित एटि अर्थ व्यय होता है किंतु जदि वर्तमान वज्राघात अनुसंधान केन्द्र हो ताहले कोठी ना कोठी ये सब को रोका जाय परिबो गोटे मूल्यवान जीवन बंची जाय परिबो एवं राज्य सरकार को पक्ष जो सहायता पांठि घोषणा कराउची हुए तो
जो लोक माने रहिछन्ति जनसाधारण कर अन्य कोनोसी काम रे पांठे गुडी को मध्य बाद नियोजित करा जाय परिबो एवं चिन्मय एथि आगुटे कथा श्री देवी रंजन त्रिपाठी को प्रश्न रहितला गृह रे राजस्व विपर्जय परिचालन मंत्री अनुग्रह करि कहबे कि चलित 2019-20 वर्ष रे राज्य रो केते जण मनुष्य केते पशु पक्षी को जीवन हानि होई छि ए बाबत रे सरकार अनुकंपा मूलक अर्थराशि आकार रे केते टंका जगाई छेंती एथि पई आगुआ सूचना देबा निमन्ते की पदक्षेप ग्रहण करथिले ये थिला श्री देवी रंजन त्रिपाठी को प्रश्न जहार उत्तर रखिथिले श्री सुदाम मरंडी राजस्व विपर्जय परिचालन मंत्री एवं उत्तर रे कहिथिले जिलापाल मानक थारु प्राप्त तथ्य आधार रे बा प्राप्त तथ्य अनुसारी चलित 2019-20 वर्ष रे 246 जन व्यक्ति एवं 115 गोटी गृहपालित पशुंकर वज्राघात रे प्राणहानि घटीथिला वज्राघात द्वारा मृत्युवरण करथिबा प्रत्येक व्यक्ति को परिवार को अनुकंपा सहायता बाबद रे अध्यावधि 4.60 कोटी टंका एवं मृत गृहपालित पशुंक बाबद रे 16.16 लाख टंका आर्थिक सहायता प्रदान करा दैछि वज्रपात पई आगुआ सूचना देवा लागि सरकार विभिन्न पदक्षेप ग्रहण करुछन्ते प्रथमतः भारतीय पाणिपाग केन्द्र बा आईएमडी द्वारा दिया जायथिबा वज्रपात संबंधीय नाउकास्ट सतर्क सूचना गुडी को टीवी एवं रेडियो माध्यम रे जनसाधारण को अवगत करा जाउछि ए उत्तर रहितला एवं उत्तर रो शेष पार्ट रे से कहिथिले एथि सहित राज्य सरकार वज्रपात संबंधीय अधिक सटीक सूचना पाइबा पई एक अंतरजातीय संस्था सहित चुक्ति स्वाक्षरित करिसेंते जो संस्था ओडिसा रे विभिन्न स्थान रे वज्रपात को पूर्वरु जानिबा पई उपकरण मान लगाइबो ता सहित वज्रपात रे प्राय 30 मिनिट पूर्वरु वज्रपात हेबा को थिबा स्थान संबंध रे मध्य सूचना देउ अछि ए सूचना पाइबा मात्रे स्वतंत्र रिलीफ कमिश्नर को कार्यालय को संपृक्त अंचल रो जनसाधारण को एसएमएस जरिया रे सतर्क सूचना पठा जाउ छि एवं सतर्क नाम रे एक मोबाइल एप प्रस्तुत करा जाय छि ये उत्तर रहितला तबे चिन्मय एथिरो स्पष्ट भाव रे अपन जानि परिबे जे वज्राघात अनुसंधान केन्द्र हेबा द्वारा राज्यवासी को पाई केते बड़ एक आश्वस्तिर कथा केवल राज्य नुह आपण पाख पड़सा कथा कहतु बा पूरा देश पाई कहतु कारण ये हूँ प्राकृतिक विपर्जय जितेबाला बात्या बन्या आसे ता पूर्व घन घन प्रचार करा जाए बैठक करा जाए लोक मानको डाकबाजी जंत्र द्वारा से सतर्क करा जाए किंतु लाइटनिंग बा वज्राघात क्या कहीकि आसे ना एवं हठात जीवन चली जाए जोभली भाव में तथ्य आप देखुले गत 5 वर्ष राज्य में मोट 1836 जन व्यक्ति केवल वज्राघात प्राण हर 32 जन आहत होती केवल कोरापुट जिले में 63 जन रही तो वर्तमान ये एक बहुत बड़ा आश्वस्तिर कथा जे वज्राघात अनुसंधान केन्द्र द्वारा पूर्व आकलन करनेक जीवन को विपद रु मृत्यु मुखर रक्षा कर निश्चित भाव में कितना स्मृतिलग्न अनेक समय आप जानते हैं जितेबाला पापागर आकलन कराए से समय कहुए आज एत मिलीमिटर वर्षा है वर्षार रेकर्ड करा जाउछि किंबा वर्षा हेबार आशंका रही जहाँ फल एतिकरु एति किलोमीटर पवन बहिबो किंतु आउ गोटे सम्यक सूचना जोटा कि पूरा छोट सूचना दि जाए बिजुली सहित घड़घड़ी हबार संभावना रही किंतु ये जो केन्द्र करा एथिरे अधिक कौन सूचना एमिति दि जाइबो जे लोक माने जानि परिबे जे पर्टिकुलरली एही समय रु एही समय भितर एही स्थान रु एही स्थान भितर आमको जिबार नाही जति पई कि वज्राघात घटिबो निश्चय जे भली भाव रे आपण कहते जे अनुसंधान केन्द्र करा जिबा द्वारा कौन लाभ हेबो अनुसंधान केन्द्र करा जिबा द्वारा को पर्टिकुलर जगह रे केते मिलीमीटर वर्षा हेबो बा वज्राघात सूचना जदि अधिक रहिबो पर्टिकुलरली आमको जदि सूचना मिलिबो से जगह रे जे रहिछंती दायित्व रे सीए लोकमानको सतर्क करि परिबे सूचना दे परिबे एवं जो लोक माने से समय रे बाहर को जीवा दरकार काम पाई जे भली भाव रे भयंकर वर्षा आसिले बात्या आसिले आमे मत्स्यजीवी मानक समुद्र को जीवा पाई बारण करि पारुछु किंतु वज्राघात पाई सेमिति कोनोसी सतर्क सूचना दिया जाई पारु नाही एवं पाणीपाग विभाग जदियो आकलन करुछि वज्राघात होई पारे पर्टिकुलरली को जगह रे केते तार प्रकोप रहिबो से बाबद रे मध्य तथ्य मिलि पारु नथुला किंतु वज्राघात अनुसंधान केन्द्र द्वारा डिटेल रे एहा माध्यम रे तथ्य मिलि पारिबो जो लोक माने बाहर को जाउछन्ते विशेष करी आमे जदि गां गहळी रो कथा कहिबा लोक माने सकाळ हेले घरु बाहर को बाहरंती निजो चास जमीन रे काम करंती खोला आकाश तळे काम करंती ए जगह रे समान को पई विपद अधिक रहिथाय जेतेले वज्राघात हुए आपण प्राय समय रे देखिबे जो माने घरु बाहर को बाहरुतबे बा चास जमीन रे चास करथुवा समय रे ही चासिंकर मृत्यु हुए तो निश्चित भाव रे ये गोटे आश्वस्तिर कथा जेहेतु वज्राघात अनुसंधान केन्द्र हेबो समान को सतर्क करा जाय पारिबो समान को सचेतन करा जाय पारिबो एवं प्रत्येक जीवन आम पई मूल्यवान निश्चित भाव रे स्मृति लग्न आ गोटे कथा आपण जानिथिबे जेमिति कि एक बा अधिक रु अधिक वर्षा हवा पई जेमती रेड अलर्ट जारी करा जाए येलो वार्निंग दिया जाए ये सब भितर ऑरेंज वार्निंग मध्य रही ये सब भितर सेमती थंडरस्टॉर्म जोटा करा लाइटनिंग पई एभली किछि अलर्ट करा जिवो कि
निश्चय एभली भाव में किसी आलर्ट करा जो आलर्टनेस द्वारा आपण लोक मानक सूचना दे पारे प्रथम जो केन्द्र करते केन्द्र को जितेबाला आलर्ट सूचना आसो जे कौ जगार वज्राघात हेवी हबार संभावना रही वज्राघात निश्चय अधिक क्षति हबार संभावना रही जगार जो आलर्ट करलर्टर सूचना आपण केन्द्र को दिगले आपण जी आम सेठे जनप्रतिनिधि रही थे सेठे जी दायित्व रही थे से गुरुदायित्व से अंचल लोक निश्चित भाव में ये तो गोटे सरकारी स्तर में लोक मान सचेतन गणमाध्यम से अच्छी लोक मान सचेतन करेंगे स्मृतिलग्न सब गुरुत्वपूर्ण कथा ये ओडिशा को केवल बेनिफिट दबनी पड़ोसी राज्य जो मैंने रही बेनिफिट दबा सहित तो पूरा देश में ये हूँ प्रथम अनुसंधान केन्द्र जहाँकि पूरा देश को बेनिफिट रहा बर्तमान मृत्युंजय महापात्र रही थे कौन प्रतिक्रिया आसाला आउ थे दर्शक को कही रखा अनुरोध निश्चित भाव में स्मृतिलग्न सी जो भाई भाव में कहते हैं वास्तविक भाव में अनेक समय आम जानी था जमीक वर्षा को लेकिन आम सब केमी वर्षा हम के मिलीमिटर वर्षा हम सबकि रेकर्ड करें जहाँ सब टेक्निकल टेक्नोलोजी जहाँ आम सब व्यवहार करुच्छू से टेक्नोलोजी से भाई किसी नुआ टेक्नोलोजी आसो से टेक्नोलोजी मध्यम हुए तो पाखापाखि बालेश्वर अंचल कथा कहते जोटि की ये केन्द्र करवस्था कर चारु पांच वर्ष बोध हुए समय लगे ये केन्द्र को करने कि हुए तो कौटिना कौटि ये समस्त देश को मध्य जदि देखा अधिकांश ए गुरुत्व दि जाऊँगी झारखंड पश्चिम ओडिशा कथा कहवा आमर ओडिशा कथा कहवा ये सब भितर जदि देखिए जे आप वेस्ट बेंगल कथा कहतु झारखंड और ओडिशा ये तीनो राज्य में अधिक थंडरस्टॉर्म देखा जाए वज्राघात अनेक लोकों मृत्यु घटी है अन्य राज्य अपेक्षा से ये तीनो राज्य तो लाभवान हे यहाँ सहित पूरा देशर लोक मैंने लाभवान हे ये हूँ प्रथम घटना आ सब गुरुत्वपूर्ण कथा हूँ स्मृतिलग्न जे आप जानते जो गोटे ओडिया कहीं उच्च पदवी कौनसी अधिकारी जी रोचे कौन पदपदवी में से देखिए ओडिशा को गोटे सुंदर उपहार से जमीक आप जानते जमी ओडिया होती बर्तमान आई एम डी जी डी रही मृत्युंजय महापात्र सी होती जड़े ओडिया सी जिते बर्तमान डी हो सारे ओडिशा को गोटे नुआ गोटे खूब सुंदर उपहार देखते ये मध्य ओडिया एक गर्व निश्चय ओडिशा रु प्रतिनिधित्व करिबा बा जणे ओडिया होई एभली एक उपहार दबा ओडिशा लोकों पाए जहाँ ओडिया को आश्वस्त करिबो एवं तांकर धन जीवन आम जदि ओडिशा कथा कहिबा चिन्मयी अनेक प्राकृतिक विपर्जय ओडिशा देखिछि एवं प्रत्येक मास प्रत्येक वर्ष प्राकृतिक विपर्जय रे केही ना केही मृत्युवरण करुछन्ति कोठि वर्षा कथा कहुंतु कोठि पवन कथा कहुंतु कोठि झड़ कथा कहुंतु किंतु से प्राकृतिक विपर्जय भितर ओडिया उठिछन्ति एवं आगो को बढ़िछन्ति तो वज्राघात कथा जदि स्टेट स्पेसिफिक डिजास्टर हिसाब से 2015 सरकार कनसीडर करते जो मृत्यु संख्या बढ़ी चलती लोक मितर ये कथा थिला जे एमती किसी अनुसंधान केन्द्र आसतानी जहाँ आगुरी कही दिंता जे केत घड़घड़ी मार केत लाइटिंग हम एवं आम सतर्क हो पारतर से कथा बर्तमान सत होपर बर्तमान से आश्वस्त हो पारे कारण निश्चित भाव में वज्राघात अनुसंधान केन्द्र समस्त एक आश्वस्तिर खबर निश्चित भाव में स्मृतिलग्न आउ थे कह रखा चाहिए ये जो अनुसंधान केन्द्र ये गोटे लंबा समय बा गोटे लॉन्ग प्रोसेस हम से चारु पांच वर्ष समय लगे किंतु ओडिशा पाई खुशी खबर एवं समस्त भारत वर्ष खुशी खबर जे एभली एक केन्द्र करोटी लोक मान प्राकृतिक विपर्जय मृत्यु घटुला रोक सब गुरुत्वपूर्ण कथ हो जो प्राकृतिक विपर्जय पांठि कराइला हूं तो से पांठि लोक मान कौन काम लगिपर तेज स्मृतिलग्न बहुत बहुत धन्यवाद आप समस्त तथ्य समय सूची वर्तमान न्यूज रूम लाइव को रखु नमस्कार।